السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المساجد واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ناظرین اکرام میں نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی دو آیتیں 34 اور 35 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے اگر اب بھی نہ جاگے تو اور یہ ساتویں نشست ہے اور یہ آخری نشست ہے اگر اب بھی نہ جاگے تو ناظرین اکرام پچھلی نشستوں میں ہم اتحاد و اتفاق کی اہمیت اور اختلافات کے نقصانات پر تذکرہ کر رہے ہیں پچھلی نشستوں میں ہم نے یہ سنا اگر کسی چیز میں اختلاف ہے تو اتحاد کیسے قائم ہو سکتا ہے تو قرآن پر اتحاد قائم ہو سکتا ہے اتحاد کیسے قائم ہو سکتا ہے حدیث پر اتحاد قائم ہو سکتا ہے جب تک ہم اور آپ قرآن و حدیث میں اپنے جھگڑے کا حل نہیں نکالیں گے جھگڑا کبھی بھی ہمارا حل نہیں ہوگا ایک ساتھ لاکھ ہو جائیں لیکن جب تک ہم اور آپ قرآن و حدیث کو بنیاد نہیں مانیں گے ہمارا جھگڑا کبھی ختم نہیں ہوگا اس لیے اتحاد و اتفاق وقت کی اہم ضرورت ہے تمام چیزوں کو بھلاتے ہوئے ہم اور آپ قرآن و حدیث پر ایک ہو جائیں اور اللہ کے لیے ایک ہو جائیں ورنہ نقصان تو ہم اور آپ دیکھ ہی رہے ہیں آپس میں ہم لوگوں کو اختلاف ہے اور جھگڑا ہے لیکن یاد رکھیے گا اگر ہم اور آپ قرآن پر نہیں آئیں گے حدیث پر نہیں آئیں گے تو نقصان تو ہو ہی رہا ہے اور اس کا نقصان ہوگا مثال کے طور پر آپس میں ہم لوگوں کا جھگڑا ہے تین طلاق کے مسئلے کو لے کر ایک جھگڑا ہے آپس میں لوگ جھگڑ رہے ہیں مناظرہ کر رہے ہیں لیکن قرآن اور حدیث میں دیکھیے گا تو قرآن نے ہم کو کیا حل دیا ہے اور ایک بات تو طے ہے کہ جی اگر کوئی حل نہ نکلے میاں بیوی کا گھر جہنم بنا ہوا ہے تو اللہ نے مردوں کو حق دیا ہے طلاق کا اسی طریقے سے اگر عورت کو نہیں جمتا ہے تو عورت کو بھی حق ملا ہوا ہے خلع لے لینے کا لیکن یہ سب آخری اسٹیج ہے اب یہ کیا کچھ لوگوں نے تو مذاق بنا رکھا ہے کچھ مسلمان بھائیوں نے طلاق کو مذاق بنا رکھا ہے بیوی نے دال میں نمک زیادہ رکھ دیا طلاق نمک کم رکھا طلاق اچھا نیا کپڑا پہننا طلاق اچھا میرے پسند کا کپڑا نہیں پہنی طلاق میں نے کہا نا جانا نہیں تم اپنے ماں باپ کے گھر طلاق یہ کیا بھائی مذاق بنا دیا اور ڈراتے بھی رہتے اگر زیادہ کچھ کی نا تو طلاق دے دوں گا اے سیدھی ہو جا طلاق دے دوں گا اسی کے لیے ہے طلاق کیا بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے سماج کے اندر کچھ ناسمجھ لوگ جو قرآن و حدیث کو نہیں جانتے ایسے مسلمان ہیں جس کی وجہ سے اسلام بدنام ہو رہا ہے اور لوگ اسلام کا مذاق اڑا رہے ہیں جی اسلام کو سمجھیے آپ بتائیے پورے قرآن مجید میں سورہ نکاح ہے کیا ہے ہی نہیں لیکن پورے قرآن مجید میں سورہ طلاق ہے کہ نہیں سورہ نمبر 65 تو اس میں طلاق دینے کا طریقہ بتایا گیا جس طریقے سے دلہا میاں نے کہا تھا نا میں نے قبول کیا تو بھائی اتنی آسانی کے ساتھ آپ چھوڑ دیجئے گا بھگا دیجئے گا چل گھر سے نکل جا تو کچھ مسلمان بھائیوں نے مذاق بنا رکھا ہے جس کی وجہ سے اسلام بدنام ہو رہا مسلمان بدنام ہو رہے تو میں ایسے بھائیوں سے کہتا ہوں وہ قرآن و حدیث کو پڑھے پھر کیا ہوتا ہے کچھ دیر کے بعد افسوس ہوتا ہے ارے رے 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 غلط ہو گیا
गुस्से में आ गए, कुछ लोग पी के आते अपनी बीवी को तलाक दे देते, कहीं का गुस्सा कहीं और झाड़ देते, छोटे छोटे बच्चे अब क्या करेंगे, घर बर्बाद हो गया। अगर इस्लामी तरीके से तलाक देंगे तो घर आबाद रहेगा, इस्लामी तरीके से तलाक देंगे तो रंजिश नहीं बढ़ेगी, दो ख़ानदान अब हमेशा के लिए दुश्मन बन गए, क्यों, तलाक की सूरत आ गई। जी नहीं, ये हल इस्लाम ने दिया, दुनिया के किसी और धर्म में है ही नहीं हल। तो लोग चाहते हैं कि इस्लाम के इस तरीके को ख़त्म किया जाए, ख़त्म नहीं कर सकते भाई, आप दम घुट के रहेंगे सही है क्या? तो तलाक का हल है, बीवी को भी हक मिला हुआ है, खुला ले ले। दूसरे धर्म के अंदर देखिए जी, अलग नहीं हो सकते तो रखेल रख लेते हैं, दूसरी औरत का इस्तेमाल करते हैं, सब चल रहा है। जी नहीं, कभी कभी ऐसा भी होता, कुछ बहन खुदकुशी कर लेती है, कुछ बहन भाग जाती है, कुछ बहन इधर उधर चली जाती है, दूसरे धर्म वाले तो ज़्यादा परेशान हैं। उन लोगों के यहाँ तो बगैर तलाक के भी बहुत सारी औरतें वैसे ही है, बगैर तलाक के बहुत सारे मर्द अलग रह रहे हैं, उसका कोई मुद्दा नहीं उठाता, कोई मीडिया वाले नहीं उठा रहे हैं। लेकिन इस्लाम के इस मसले को लेकर मुसलमानों की कुछ गलती की वजह से इस्लाम को लोग बदनाम कर रहे हैं, कुरान और हदीस को बदनाम कर रहे हैं। तो एक झगड़ा बना हुआ है, उसका हल क्या है? तो आइए कुरान और हदीस की रोशनी में हल देख लेते हैं, तलाक कैसे होनी चाहिए। तलाक देने से पहले मरहले पर गौर करना ज़रूरी है, अगर हम उस मरहले से चलेंगे तो फ़ायदा। कुरान ने क्या कहा, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 34 और 35, वल्लाती तखाफून नुशूज़हुन्ना फ़ाइज़ूहुन्ना, अगर तुम्हें यह डर हो कि तुम्हारी बीवी तुम्हारी नाफरमानी करेगी तो तुम उसको नसीहत करो। कभी हमने नसीहत की फलाने की अम्मी ये सही है ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए वैसा नहीं होना चाहिए, कभी बैठ के बात किए? तो नसीहत कीजिए, फिर उसके बाद कहा कि तुम उसके बिस्तर को अलग कर दो, फिर उसके बाद कहा हल्की मार मारो, फिर उसके बाद कहा गया दोनों तरफ से लोग बैठे हैं। अब ये मरहला जब तय होगा उसके बाद फिर तलाक की नौबत आएगी या खुला की, चाहे मर्द तलाक देगा या बीवी खुला ले लेगी। तो आप ही बताइए, ऐसा मरहला कौन तय करता है, कौन इस तरीके से जाता है? वो भी तलाक देना है उस मुद्दत में जब बीवी से ना मिले हो, हैज की हालत में भी नहीं दे सकते, तो ये सब कानून को कौन फॉलो कर रहा है? तो कुरान और हदीस के अंदर जो चीज़ें बताई गई है उसको देखना ज़रूरी है, अगर उसके हिसाब से चलेंगे तो इस्लाम बदनाम नहीं होगा, मुसलमान बदनाम नहीं होगा, लेकिन नहीं चलेंगे तो बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो दोनों के लिए ज़रूरी है गुस्से में ना आए भाई, अगर एक ने अपनी रील चालू कर दी तो दूसरा अपना मुंह बंद रखे, अपनी बारी का इंतज़ार करे, कभी मौका मिल जाएगा, ना मिले तो अच्छा है, घर जन्नत बना रहेगा। तो ये तलाक का जो मसला है एकदम आखिरी मरहला है, आखिरी ऑप्शन है, पहला ऑप्शन नहीं है, इसलिए हमें तलाक देने का तरीका भी सीखना चाहिए, मुसलमानों को सीखना चाहिए तो फ़ायदा। अब अगर किसी से गलती हो गई तो क्या करने का, तो कुरान के हिसाब से चलिए, सूरह तलाक पढ़ लीजिए, इद्दत को गिनना है। आप गौर करें सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 229-230 पढ़िए, क्या कहा गया उसके अंदर, अत्तलाकु मर्रतान फ़इम्सा कुम बे मारूफिन अव तसरीहुम बे एहसान, तलाक दो मरतबा है, यानी दो महीने में दिए, यानी एक महीने में दिए, फिर दूसरे महीने में दिए, तीसरे महीने में दिए, तो अलग हो जाएंगे। तो कहा तलाक दो मरतबा है, ये नहीं कहा ततलीकतान दो तलाक है, मरतबा बताया जा रहा है, देने का मरतबा, मर्रा यानी देने का तरीका बताया जा रहा है, एक मरतबा दो मरतबा फिर तीसरी मरतबा अलग होंगे। तो कहा अत्तलाक मर्रतान, तलाक दो मरतबा है, ये नहीं कहा अत्तलाक ततलीकतान, तलाक दो तलाक है, ये नहीं कहा गया। फ़इम्साकुम बिमारूफिन अव तसरीहुम बिएहसान, अब तीसरी मरतबा चाहे अच्छे तरीके से रख लेना है या फिर जुदा कर देना है। आइए गौर करें, आगे खुला के बारे में भी लिखा हुआ है कि अगर औरत को नहीं जमता है लेकिन वैसे ही वो खुला न ले, कुछ बहनों को शैतान बहका देता है, कुछ इधर उधर फंस जाती है तो अपने शौहर को छोड़कर दूसरे के साथ भाग जाती है, सही नहीं है, वाकई कोई मजबूरी है कि शौहर एकदम गया गुजरा है, मेहनत नहीं कर रहा, कमा करके नहीं ला रहा है, परेशान कर रहा है, मार रहा है, पीट रहा है, गाली गलौज कर रहा है, घर जहन्नम बना हुआ है, तो छुटकारे की सूरत औरत को भी हासिल है, दुनिया के किसी और धर्म में वो सूरत कहाँ हासिल है, औरत को हक कहाँ मिला हुआ है? तो इस्लाम ने औरत को भी खुला का हक दिया है, कुरान की यही आयत, फला जुना अली हिमा फी मफ्तदत भी, तो उन दोनों पर कोई हर्ज नहीं अगर औरत फिदिया दे दे। तो इसी से ये निकला कि औरत खुला ले सकती है। इसी तरह हमें और आपको हदीस पर भी गौर करना है कि अगर ऐसा मसला हो गया किसी ने तलाक दे दिया तो
तो उसकी सही सूरत क्या निकलेगी ताकि घर आबाद रहे, दूसरे को हंसने का मौका ना मिले। देखें, गौर करें, इस्लाम के अंदर हलाला नहीं है, यानी एक रात के लिए निकाह करना ताकि दूसरे के लिए औरत हलाल हो जाए, पहले वाले शौहर के लिए हलाल हो जाए, ये सही नहीं, ये जिना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, सुनन इब्न माजा किताबुन निकाह किताब नंबर 9 हदीस नंबर 1936, उकबा बिन आमिर रज़ी अल्लाह तआला बयान फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला उखबिरुकुम बित्तैसिल मुस्तआर, क्या मैं तुम लोगों को किराए के सांड के बारे में न बता दूँ। कालू बला या रसूल अल्लाह, तो उन लोगों ने कहा, हाँ अल्लाह के रसूल, क्यों नहीं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुवल मुहल्लिल, वो जो हलाला करता है, लअनल्लाहु अल मुहल्लिला वल मुहल्ललह, कि अल्लाह ताला की लानत है, फिटकार है जो हलाला करता है और जिसके लिए हलाला किया जाता है। आप ही बताइए, एक रात के लिए निकाह होता है क्या, और नीयत में ये है कि जी छोड़ देना, ऐसा निकाह होता है क्या। तो हलाला सबके सामने क्यों नहीं हो रहा, अगर वो जायज़ है तो निकाह तो सबके सामने होता है, सब लोग गवाह भी होते हैं, तो चोरी छुपे क्यों करते लोग। तो जो ऐसा कर रहे हैं इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं, इस्लाम कभी हलाले की इजाज़त नहीं देता। आप गौर करें कुरान मजीद की एक आयत पर, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 230, फ़ैन तल्लक़हा फ़ला तहिल्लु लहू मिन बादु हत्ता तन्किहा ज़ौजन ग़ैरह, और अगर उसने तलाक दे दिया तो वो औरत हलाल नहीं होगी यहाँ तक कि वो औरत दूसरे शौहर से निकाह कर ले। तो निकाह का लफ्ज़ आया है, तो वो निकाह करेगी फिर उसके साथ रहेगी, अगर नहीं जमेगा और अगर उसने भी छोड़ दिया तो फिर ये पहले वाले शौहर के लिए हलाल हो सकती है, अब एक रात के लिए नहीं। इसलिए तलाक देने का जो इस्लामी तरीका है वो सीखना ज़रूरी है। अगर किसी भाई ने तलाक दे दी, उसको नहीं मालूम था, तो उसका भी हल है। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में और उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने के पहले 2 साल तक एक मजलिस की 3 तलाक एक मानी जाती थी। हदीस के अंदर क्या आया, सही मुस्लिम किताब उत्तलाक किताब नंबर 18 हदीस नंबर 1472 1472, अन इब्न अब्बास क़ाला, इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान फरमाया, कानत तलाक़ु अला अहदि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबी बकर व सनतैन मिन खिलाफत उमर तलाक सलाथ वाहिदा, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में और उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने के पहले 2 साल तक एक मजलिस की 3 तलाक एक मानी जाती थी। फ़काल उमर बिनुल खत्ताब, इन्नन्नास कद इस्तअजलु फ़ी अम्रिन कद कानत लहुम फ़ीही अनातुन फ़लौ अमज़ैनाहु अलैहिम फ़अमज़ाहु अलैहिम। तो उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा कि लोग बहुत जल्दी कर रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया, 3 तलाक को लागू कर दिया। तो अब उन्होंने किया तो बादशाह वक्त को, अमीरुल मोमिनीन को, खलीफतुल मुस्लिमीन को हालात के इतबार से ऐसा करने का अधिकार हासिल है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो है वो हमारे लिए दलील है, हमको उसको लेना है। तो इस तरीके से हमारा घर आबाद हो जाएगा, अगर हम और आप इस हदीस पर अमल करेंगे तो झगड़ा ख़त्म हो जाएगा, दूसरों को हंसने का मौका नहीं मिलेगा। इसलिए कुरान और हदीस की अदालत में आए, कुरान और हदीस के सामने अपना झगड़ा रखें और वहाँ से जो हल मिल जाए आराम से उसको लेकर जाएं, और दिल के अंदर तंगी महसूस ना करें, किसी को ना बांटें। कुरान की किसी आयत में नहीं लिखा हुआ है कि ये हुक्म उसके लिए है, ये हुक्म उसके लिए है, किसी हदीस में नहीं लिखा हुआ है ये हुक्म उसके लिए है, ये हुक्म उसके लिए है। अब आइए, हल क्या कर सकते हैं, हमें और आपको क्या करना चाहिए ताकि प्यार मोहब्बत जो है वो आपस में बना रहे, प्यार मोहब्बत की बात होती रहे। बर्दाश्त करना सीखिए, एक दूसरे को बर्दाश्त करना सीखिए, जब तक बर्दाश्त नहीं करेंगे मसला हल नहीं होगा। सही मुस्लिम किताबुल ईमान किताब नंबर 1 हदीस नंबर 24, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब को बर्दाश्त किया मरते दम तक, जबकि वो मुसलमान नहीं थे। तो क्या काफिर कह के, मुशरिक कह के अलग कर दिया, छोड़ दिया? ना, जब तक रूह नहीं निकल गई लगे रहे, रूह निकलने के बाद भी तौबा इस्तिगफार कर रहे हैं, या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमतन अशहदु लका बिहा इंदल्लाह, चचा जान कान में बोल दीजिए ला इलाहा इल्लल्लाह, कल मैं क्यामत के दिन आपके लिए हुज्जत कायम करूंगा। तो जब एक मुशरिक को बर्दाश्त कर सकते तो क्या हम कलमा पढ़ने वाले भाई को बर्दाश्त नहीं कर सकते? क्यों नहीं भाई, किसी को गलत फहमी हो गई है, किसी को कुछ मौलवी ने कुछ गलत बता दिया है, कुछ मौलवी ने अलग बता दिया है, जब तक रूह न निकल जाए हम उनकी इसलाह की कोशिश करें। जब ऐसा करेंगे तो फ़ायदा है। अपने दिल को ज़रा कुशादा रखें, अपने दिल के अंदर लोगों के लिए मोहब्बत रखें, प्यार मोहब्बत होना चाहिए, दुश्मनी नहीं, तो दावत का काम कैसे होगा। अगर पहले ही हम बोल देंगे ये मुशरिक है, ये काफिर है, ये मुनाफिक है,
तो हम उससे बात ही नहीं कर सकते और वो हमारी बात सुन ही नहीं सकता। कुछ लोग कट्टर किस्म के भी लोग हैं, लेकिन क्या कलमा पढ़ने वाले भाई अबू तालिब से गए गुजरे हैं? अबू तालिब कहाँ है? उनका ठिकाना जहन्नम है। सही मुस्लिम किताब अलीमान किताब नंबर एक हदीस नंबर 212, अहवन अहलिनार अजाबन अबू तालिब वह मुंतल बिन आलिन यगली मिनहुमा दिमागहू। सबसे हल्का अजाब अबू तालिब को दिया जाएगा, पाँव में आग की जूती पहनाई जाएगी जिसकी वजह से दिमाग खौल रहा होगा। इसलिए जिस भाई ने कलमा पढ़ा है, हम और आप उस पर सख्ती न करें। हम और आप पैगाम पहुंचा सकते हैं, हम और आप सुना सकते हैं, दिलों तक उतारने वाला अल्लाह है। इसलिए दावत का काम प्यारे अंदाज से होना चाहिए। आपकी बात कोई माने या ना माने, हमारी बात कोई माने या ना माने, लेकिन हम इख्तलाफ नहीं कर सकते। अगर हमने बातचीत बंद कर दिया है तो दरवाज़े हमने बंद कर दिए, इसलिए दरवाज़ा खुला रखिए। आपस में मोहब्बत कैसे पैदा हो? आपस में मोहब्बत पैदा हो सकती है हम ये समझें, क्या समझें कि जी मैं जिस राय को मानता हूँ ये सही है, लेकिन हो सकती है कि ये राय गलत भी हो जाए, और सामने वाले की राय गलत है लेकिन ये भी हो सकता है कि उसकी राय सही हो जाए। तो ये नज़रिया रखना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि टोटल मैं जो मानता हूँ वही सही है, सामने वाले जो मान रहे हैं वो सही नहीं है, बिल्कुल नहीं। इहतमाल है, गुंजाइश है, हो सकता है। आइए गौर करें। अल अशबा व नज़ायर लेबन नुजैम अल हनफी की किताब है, सफ़ा नंबर 330 पर लिखा हुआ है, मज़हबुना सवाबुन यहतमिलुल खता। हमारा मज़हब दुरुस्त है लेकिन गलती की गुंजाइश है। वह मज़हब मुखालिफना खताउन यहतमिलुस सवाब। और हमारे मुखालिफ का जो मज़हब है जिस पर वो अमल कर रहा है वो गलत है लेकिन सवाब और दुरुस्त होने की उम्मीद की जा सकती है कि दुरुस्त भी हो सकता है, सही भी हो सकता है। भाई उसकी बात सही भी हो सकती है। और जब अल्लाह ताला लोगों के दिमाग को खोल देता है तो बहुत सारे लोग सही बात को मान लेते हैं, सही किताब व सुन्नत की तरफ चले जाते हैं। पहले गलतफहमी होती है, नहीं जानते हैं, इसलिए लड़ते रहते हैं, एक दूसरे को गाली बात देते हैं। लेकिन जब समझ जाते हैं, अल्लाह जब सीना खोल देता है तो फिर आराम से कबूल कर लेते हैं। इसी तरीके से हमारे लिए ज़रूरी है कि हम सलाम को फैलाएं। सलाम से सलामती है, सलाम से अमन सुकून है। सलाम मसलकी नहीं, सलाम मतलबी नहीं। जी अगर मतलब है तो सलाम अलैकुम, जब मतलब ख़त्म हो गया तो सामने आते हैं तो कतरा के निकल जाते हैं, सामने आते हैं तो कतरा के निकल जाते हैं, हाय मौसम की तरह लोग बदल जाते हैं, काम ख़त्म हो गया, ख़त्म। अच्छा ओहो आप थे, पहचाना ही नहीं। सलाम को फैलाइए, सलामती मिलेगी, सुकून आएगा, शांति है। सलाम से ही शांति है, और जब तक सलाम नहीं करेंगे शांति नहीं मिलेगी और जन्नत में नहीं जा सकते। तो सलाम से सलामती है। एक हदीस में आया, सही मुस्लिम किताबुल ईमान किताब नंबर एक हदीस नंबर 54, ला तुदखुलूनल जन्ना हत्ता तुमिनु वला तुमिनु हत्ता तहाब्बु अवला अदुल्लुकुम अला शैइन इज़ा फअलतुमूहु तहाब्बतुम अफशुस्सलाम बैनकुम। जन्नत में नहीं जा सकते जब तक के ईमान न ले आओ, तुम मोमिन नहीं हो सकते जब तक के आपस में मोहब्बत ना करने लगो। मैं वो चीज़ ना बतला दूँ कि अगर तुम वो करोगे तो आपस में मोहब्बत पैदा हो जाएगी। अफशुस्सलाम बैनकुम, सलाम को फैलाओ। और सलाम भी मसलकी नहीं, मतलबी नहीं। हदीस के अंदर क्या आया, सही बुखारी किताबुल इस्तेज़ान हदीस नंबर 6236, अब्दुल्ला बिन अम्र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अय्युल इस्लाम खैरुन, बेहतरीन इस्लाम क्या है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुतअमु तआम, तुम खाना खिलाओ, व तक़रउस सलाम अला मन अरफ़्ता व अला मन लम तारिफ़, और तुम सलाम करो जिसे तुम पहचानते हो और जिसे तुम नहीं पहचानते हो, दोनों को सलाम करो। इसलिए हमारा सलाम इस्लामी होना चाहिए, हमारा सलाम ईमानी होना चाहिए, हमारा सलाम मसलकी नहीं होना चाहिए, हमारा सलाम मतलबी नहीं होना चाहिए। और सलाम जब किए हैं तो मुसाफा भी कीजिए। मुसाफा करने से क्या फ़ायदा है? मुसाफा करने से बुग़्ज़ और कीना ख़त्म हो जाता है। मुअत्ता इमाम मालिक के अंदर एक रिवायत है, जिल नंबर 2 सफ़ा नंबर 81, हदीस नंबर 1896, तसाफ़हू यज़हबिल ग़िल, लोगों मुसाफा करो, जो कीना कपट है वो ख़त्म हो जाएगा। व तहादौ तहाब्बू, और आपस में तोहफे तहाइफ दो, मोहब्बत बढ़ेगी। व तज़हबिल शहना, और कीना कपट जो है वो ख़त्म हो जाएगा। इसलिए हमें और आपको चाहिए कि भाई सलाम करें, मुसाफा करें, इससे मोहब्बत बढ़ती जाएगी, सलामती मिलेगी। और एक चीज़ और याद रखिए, 3 दिन से ज़्यादा बातचीत बंद नहीं रख सकते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया,
صحیح بخاری کتاب الاستیذان کتاب نمبر 79 ایک کا مسیح حدیث نمبر 6237 لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث يلتقيان فيسد هذا ويسد هذا وخيرهما الذي يبدو السلام. کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی کو 3 دن سے زیادہ چھوڑے رکھے، وہ دونوں ملتے ہیں تو ایک ادھر جا رہا ایک ادھر جا رہا. وخيرهما الذي يبدو بالسلام، ان دونوں میں سے بہتر وہ ہے جو پہلے سلام کرے. مذہب کبھی نہیں روکتا جی سلام نہیں کرنا، سلام کو پھیلائیے محبت آ جائے گی. یاد رکھیے کینہ کپٹ اگر رکھیں گے تو جنت کا دروازہ نہیں کھلے گا، اگر جھگڑا نہیں ختم کریں گے تو بڑا نقصان ہوگا. صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2565 تفتح ابواب الجنت یوم الاثنین و یوم الخمیس فیغفر لکل عبد لا یشرک باللہ شیئا الا رجل کانت بینہ و بین اخیہ شہنا فیقال انظروا ھذین حتی یصطلحا انظروا ھذین حتی یصطلحا انظروا ھذین حتی یصطلحا. ہر سوموار اور جمعرات کو جنت کے دروازے کھلتے ہیں. اللہ مشرک کو معاف نہیں کرتا، پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرتا کہ اس کے درمیان اور اس کے بھائی کے درمیان کوئی کینہ کپٹ ہے. کہا جاتا ہے دونوں کو مہلت دے دو یہاں تک کہ صلح کر لے، دونوں کو مہلت دے دو یہاں تک کہ صلح کر لے، دونوں کو مہلت دے دو کہ یہاں تک صلح کر لے. آپس میں محبت برقرار رہے گی، اختلافات ختم ہو سکتے. زبان پر کنٹرول رکھیں، خاص طور پہ کچھ علماء زبان پر کنٹرول رکھیں، فائدہ ہوگا. حدیث کے اندر کیا آیا؟ صحیح بخاری کتاب الرقاع کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6474 من یزمن لی ما بین لحیہ و ما بین رزلیہ ازمن لہ الجنہ. جو زبان اور شرمگاہ کی ضمانت دے دے میں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں. تو زبان کا صحیح استعمال کیجئے، مذاق مت اڑائیے، ایک دوسرے کو مت چڑھائیے کہ کسی کا چہرہ دیکھ کر کوئی صحابی ہو جائے اور کسی کا چہرہ دیکھ کر کوئی وہابی ہو جائے. جی نہیں، ایسا کہنا بالکل صحیح نہیں. صحابہ کرام کی بھی توہین ہے اور دوسرے بھائی کی بھی توہین ہے. اپنے بھائی کا مذاق مت اڑائیے، اس کو گالی مت دیجئے. تو کچھ علماء کے لیے ہے کہ وہ اپنے زبان کو کنٹرول میں رکھے. پھر اسی طریقے سے ہے المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ. صحیح بخاری کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 10 مسلمان وہ ہے کہ اس کے ہاتھ اور اس کی زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. اس لیے کسی دوسرے مسلمان بھائی کی جو مسلک کو نہیں مانتا اس کے مسجد پر قبضہ مت کیجئے، اپنے ہاتھ سے اس کو تکلیف مت دیجئے، اپنی زبان سے اس کو تکلیف مت دیجئے. پھر اسی طریقے سے ہم گالی نہ بولیں. ولا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ فیسبوا اللہ عدوا بغیر علم. سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 108 تم گالی مت دو اس کو جو اللہ کو نہیں مانتے، ورنہ بغیر علم کے وہ اللہ کو گالی دیں گے. تو جب غیر اللہ کے ماننے والے کو گالی نہیں دے سکتے تو اللہ کے ماننے والے کو کیسے گالی دے سکتے؟ جب کافر کو گالی نہیں دے سکتے یہ اسلام کہتا ہے، تو جو اللہ کو مانتا اس کو کیسے گالی دے سکتے ہیں؟ حدیث میں منع ہے. صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 6045 لا یرمی رجل بالفسوق ولا یرمیہ بالکفر الا ارتدت علیہ الا لم یکن صاحبہ کذلک. کوئی کسی کو فاسق نہ کہے، کوئی کسی کو کافر نہ کہے، اگر وہ کافر نہیں ہے تو وہ چیز لوٹ کر اسی کی طرف چلی آئے گی. تو کیوں بول رہے ہیں ہم اور آپ؟ کل قیامت کے دن فیصلہ ہوگا، ہم کون ہوتے ہیں، کس نے ہم کو ادھیکار دے دیا. اس لیے کچھ علماء اپنی زبان پر لگام لگائیں تب محبت پیدا ہوگی. پھر اسی طریقے سے آپس میں صلح کرا دیں. انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون. سورہ حجرات سورہ نمبر 49 آیت نمبر 10 مومن آدمی آپس میں بھائی بھائی ہیں، بھائیوں کے درمیان صلح کرا دو اور اللہ سے ڈرتے رہو، شاید کہ اللہ تم پر رحم فرمائے. پھر اسی طریقے سے ہم ایک دوسرے بھائی کو ملانے کی کوشش کریں، برداشت کرنا سیکھیں. ملائیں گے تو بڑا فائدہ، توڑیں گے تو نقصان ہوگا. حدیث کے اندر آیا صحیح بخاری کتاب المظالم کتاب نمبر 46 حدیث نمبر 2693 سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے قبا والے آپس میں لڑے حتیٰ ترامو بالحجارہ، یہاں تک کہ پتھر بازی ہوئی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذهبوا بنا نصلح بینہم، وہاں چلتے ہیں اور آپس میں صلح کرا دیتے ہیں. تو علماء کا کام ہے صلح کرانا، علماء کا کام ہے ملانا، علماء کا کام ہے جوڑنا، علماء کا کام توڑنا نہیں ہے. تو اپنے علماء اگر مثالی کردار ادا کریں تو اتحاد و اتفاق آرام سے پیدا ہو سکتا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے سینوں سے بغض، عداوت، کینہ، کپٹ، حسد، جلن سب کو اللہ تو ختم کر دے، ہم لوگوں کو ایک بنا دے، نیک بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.